आज हम वेल्डिंग मशीन का इंस्पेक्शन करेंगे। वेल्डिंग मशीन में हम क्या क्या पॉइंट चेक करते हैं जो इम्पोर्टेंट है। ठीक है, ये हम लोग के सामने वेल्डिंग मशीन है। वेल्डिंग मशीन का हम कभी चेक करते हैं, पहले तो इसका हम ऑन और ऑफ जो चेक करते हैं कि काम कर रहा है कि नहीं। उसके बाद दूसरा हम इसका बीआरडी चेक करते हैं। बीआरडी तो आप लोग समझते ही होंगे। दूसरी बात कि इसका जो केबल है, होल्डर है, वो हम चेक कर लेते हैं। चौथा पॉइंट इसका प्रॉपर अर्थिंग होनी चाहिए, ये अर्थिंग होनी चाहिए। अब पांचवा पॉइंट ये ट्रॉली पर नहीं है, इसका चारों व्हील होनी चाहिए। ठीक है, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब।